साथियों, आज माँ गेहूं की बोरी को चाकू से काटकर सारे गेहूं नीचे गिरा देती है और बोरी को काटने लगती है और इसे काटकर बहुत सारे लटकन बना लेती है। दरअसल साथियों, मेरी माँ इससे डोरमेट बना रही है। कल हमारी पड़ोसन हमारे घर पर आई थी और उसने हमारे घर का बाथरूम यूज किया था, तो बाथरूम के बाद डोरमेट नहीं था। तो वह माँ से कहती है, तुम लोग बाथरूम के बाहर डोरमेट क्यों नहीं रखते? जब भी कोई बाथरूम यूज कर बाहर आता है तो पानी ही पानी रहता है और गंदगी होती है। तो माँ कहती है, डोरमेट था लेकिन वो खराब हो गया, तो माँ आज बोरी से डोरमेट बना रही है। और मेरी माँ एक आर्टिस्ट है और अब डोरमेट बनने वाला है। लेकिन उसे देखने से पहले अगर आप अपनी माँ से प्यार करते हो तो उस माँ के लिए मेरी वीडियो को एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर कमेंट में आई लव यू मन जरूर लिखना। तो लास्ट में माँ ने तो बहुत सुंदर सा डोरमेट बना दिया और आपको कैसा लगा जरूर बताना।